हेलो दोस्तों, स्वागत है आज का वीडियो में। आज जा रहा हूँ फिर से भीमा वही साइड। चलिए दिखाते हैं और क्या काम करते हैं, आज क्या काम है, चलिए दिखाते हैं। चलिए दोस्तों, साइड के लिए निकल गया हूँ, रास्ते के फिर दिखाते हैं। देखिए दोस्तों, नदी का व्यू, पानी बढ़ रहा है, कितना प्रेशर में आप देख सकते हैं। ये ब्रिज चालू हो गया हुआ है। इधर हमारा JCB है और A1 साइड आया था। A1 साइड में अभी कुछ काम नहीं है, A2 साइड में काम है। जा रहे हैं A2 साइड जाके फिर दिखाते हैं, पूछते हैं क्या काम है। इधर साफ भी नहीं है, A2 साइड में है। और दोस्तों, ये जो फराना काम करने आया था वही मेरा भी काम था, उसी को उठा के शिफ्ट करना था, लेकिन फराना कर रहा है। काम कर रहा है, कटिंग मशीन शिफ्ट कर रहा है।